Hey guys, welcome everybody to my channel with another video. I'm Manjeet Singh Rajput and you're watching Rajput Reaction guys. तो guys आज हम इस वीडियो पे रिएक्शन देने वाले वो वीडियो हाई आईक्यू चैनल का वीडियो दोस्तों। जो राज खन्ना उस चैनल के ओनर है वो उस काफ़ी अच्छे प्रैंक्स करते राज खन्ना उस चैनल पे अपलोड होते हैं। अच्छे प्रैंक्स आप लोग जरूर देखिएगा उस चैनल पे जा करके। तो उन्हीं का एक वीडियो दोस्तों आई थिंक सुपर स्नीज प्रैंक करके एक वीडियो दोस्तों उनके चैनल पर। तो उस वीडियो पर दोस्तों हम अपना रिएक्शन देंगे, बताएंगे कि एक्जैक्टली वीडियो कैसी लगी मुझे और मेरी रिएक्शन आपको कैसे लगे। अगर आपको मेरी रिएक्शन अच्छे लगते दोस्तों तो फटाफट जाइए और चैनल को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बजाएगा। इससे होगा ये कि हमारे फ्यूचर की जो भी वीडियोस अपलोड होंगे वो हमारे चैनल पर आपको उसके नोटिफिकेशन मिलेंगे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा बात नहीं करते, चलते सीधा अपने वीडियो पर और मैं मिलता हूँ आपको वीडियो के बाद में। अगर आपको कोई सजेशन हो दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा मुझे। मैं आई होप मैं उस वीडियो पे रिएक्शन देने की कोशिश करूँगा दोस्तों। चलिए दोस्तों मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। लुक एट द रिएक्शन मैन, पब्लिक के रिएक्शंस देखो आप लोग, सिर्फ एंजॉय कीजिए वीडियो है, काफ़ी फनी वीडियो है। सब हैरान है क्यों स्लिस करने पे एग्जैक्टली वो जो बकेट रखे हैं दोस्तों वो कैसे हिल जा रहे हैं। गाइस इनके वीडियोस में काफ़ी देखता हूँ मैं, ऑलरेडी इनका सब्सक्राइबर हूँ दोस्तों का। क्या बोलते हो? Stay tuned and enjoy the video. गाइस आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, वो आप लोग वीडियो को पूरा देखेगा। ओह look at the reaction man, look at the reaction. Look at the reaction. Oh shit. Oh my god. उन लेडी को तो डर गई इसलिए बंदा करके आ रहा है। और वो लड़के डर गई, बंदी कितनी जोरों सीखो, बंदी डर गई। बंदियां डरा रहे राज भाई अपने वीडियोस में। ओह इट्स अ फॉरेनर। अरे भाई वो लड़का देखो यार, लड़के की पूरी फट गई। कमाल यार राज भाई। We need to like point at it like this. Yeah. Just ask him to subscribe. Okay. You didn't ask them. What? You just need to ask him to subscribe our channel. Oh, okay. You want me to ask? Yeah. And I won't tell him. Yeah, sure. Yeah. You can just tell it from here. Oh, you have it. Okay. Yeah, I have the label here. What's the YouTube channel? HIGS High Space IQ. Okay. You should definitely subscribe to High HQ. High IQ. Yeah, High IQ. Oh, HQ. Yeah, H was only there. Yeah, sorry. Yeah. I thought it was like headquarters. It's absolutely. So, subscribe to? Okay. Subscribe to High IQ. Yeah. Do subscribe भाई, हमारे राज भाई का चैनल है भाई, सब्सक्राइब कर दो हाई आईक्यू चैनल भाई। इस पे काफ़ी अच्छे वीडियोस, फनी वीडियोस अपलोड होते हैं, सब्सक्राइब कर दो भाई, बहुत मजा आएंगे आप लोगों को। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा बस, और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो पता है वीडियो गाइस इतना था, बहुत काफ़ी अच्छा था यार। इनके गाइस वीडियोस काफ़ी फनी होते हैं, काफ़ी अच्छे होते हैं। मैं इनके वीडियोस को बहुत देखता हूँ, काफ़ी इंजॉय करता हूँ। क्या दोस्तों आप लोगों ने वीडियो को इंजॉय किया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए,
चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बजा दीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं हम अगली वीडियो में। हो सके दोस्तों तो हम और भी हाई IQ राज भाई के वीडियोज़ पर रिएक्शन देंगे, और आशीष भाई हो गए, बहुत से अलग अलग फनी वीडियोस पे, कॉमेडी वीडियोस पे अपने रिएक्शंस देंगे दोस्तों। अगर आप लोगों को हमारा रिएक्शन चाहिए, पसंद आए, वीडियो अच्छी लगती है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि हमारे जो भी वीडियोस अपलोड होंगे उसके नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर एंड भारत माता की जय।